एक तरफ भ्रम एक तरफ कर्म, बीच खड़ा मैं अपना धर्म कर रहा हूँ। जो दिख रहा है वो सच नहीं है, सच कहे मैं खुद को प्रकट कर रहा हूँ। सोने की माया मिट्टी का तन, तन कहे मैं रोज बिखर रहा हूँ। महलों के सपने आंखों में लेकर वक्त कहे मैं सबको बराबर कर रहा हूँ। नाम के पीछे भाग रहा जग, नाम कहे मैं पल में गुजर रहा हूँ। कर्म की खेती जो आज बोई, भाग्य कहे मैं